Good morning everyone. It is the video for your chapter 7 of chemistry, that is acids, bases and salt. In the previous video, we have discussed about types of bases, properties of bases, uses and uses of bases. Today, we will be reading about preparation of salts, naming of salts, reaction between vegetable oil and caustic soda, and reaction between an acid and a base. So the first topic, that is preparation of salt. Preparation of salts. So we already know that a salt is a compound produced along with water in a neutralization reaction between acid and base. Iska matlab, jab bhi acid and base jab react karta hai, to kya produce hota hai? That is salt plus water. Ye hum previous video mein discuss kar chuke the. The most common salt known to us is sodium chloride or common salt. तो सबसे common salt कौन है जिसे हम जानते हैं? That is sodium chloride, जिसका molecular name क्या है? NaCl. The salt can be prepared by following reactions also. अब क्या क्या reaction से हम लोग salt का preparation कर सकते हैं? So we will be seeing the reactions. First reaction, that is reaction between an acid and a base. An acid and a base. अब ये दोनों के बीच में कैसे reaction होगा? So we have already seen common salt NaCl can be produced by reaction of sodium hydroxide with hydrochloric acid. So, अब ये जो common salt है NaCl, ये कैसे form करता है? तो NaOH, which name is sodium hydroxide, when it reacts with HCl, that is hydrochloric acid, तो क्या form करता है? ये replace हो जाता है, NaCl के साथ react कर जाता है, that is NaCl plus ये इसके साथ H2O. This is sodium hydroxide. This is hydrochloric acid. ये हो गया मेरा salt, that is sodium chloride and plus water is HCl given out. So we have read in the previous video this thing. Now let us learn about reaction between vegetable oil and caustic soda. Second क्या है? Reaction between vegetable oil and caustic soda. ठीक है, reaction between vegetable oil and caustic soda. तो अब reaction जब ये react करेगा तो क्या form करता है? यही जो है वो soap form करेगा. अब देखते हैं कैसे form करेगा oil और caustic soda ये सब. So, soap which we use for cleaning are actually sodium salts of some acid. Means जो soap हम लोग use करते हैं वो किसका होता है? तो sodium salt का होता है. वो क्या चीज़ से बना होता है? That is made up of sodium salts. और इसके साथ कुछ acid भी होता है. ठीक है, soap can be prepared by boiling vegetable oil or animal fat with caustic soda. जब भी vegetable oil को हम कॉस्टिक सोडा के साथ क्या करेंगे? इसको बॉईल करेंगे. जब इन दोनों को बॉईल करेंगे तो क्या मेरा फॉर्म कर जाएगा? ऑटोमेटिक. सो हम लोग को क्या मिलेगा जब बॉईल करेंगे? तो सोप मिलेगा एंड प्लस ग्लिसरीन मिलेगा. मींस अब इसको हम लोग कैसे कर सकते हैं? टू टेक एनी ऑफ द ऑयल. ठीक है, कोकोनट ऑयल, कैस्टर ऑयल. सपोज वी टेक कोकोनट ऑयल वी हैव टेकन. इसके साथ क्या ऐड करेंगे?
कॉस्टिक सोडा। कॉस्टिक सोडा कैसे प्रिपेयर करेंगे? तो सोडियम हाइड्रोक्साइड सॉल्यूशन हम लोग प्रिपेयर करेंगे बाय डिसॉल्विंग हाफ टी स्पून ऑफ कॉस्टिक सोडा इन 20 मिलीलीटर ऑफ वाटर। व्हेन 20 मिलीलीटर मींस यू कैन से व्हेन कॉस्टिक सोडा इज एडेड टू 20 मिलीलीटर ऑफ वाटर तो क्या बन जाता है? सोडियम हाइड्रोक्साइड। क्या बन जाता है? सोडियम हाइड्रोक्साइड। अब ये कॉस्टिक सोडा वेजिटेबल ऑयल प्लस कॉस्टिक सोडा ये उसी का पार्ट है, कॉस्टिक सोडा ही का पार्ट है सोडियम हाइड्रोक्साइड। अब जैसे ही एक सोडियम हाइड्रोक्साइड बना इसको मिक्स करेंगे, तो कोकोनट ऑयल प्लस सोडियम हाइड्रोक्साइड ये दोनों को जब रिएक्ट करेंगे, हीट द मिक्सचर एंड लेट इट बॉइल फॉर 5 to 10 मिनट। इन दोनों के मिक्सचर को बॉइल करेंगे कितना, 5 से 10 मिनट तक। बॉइल करने के बाद और स्टेयर करते रहेंगे, उसको चलाते रहेंगे, तब जब रिएक्शन होगा उससे हम लोग को क्या मिल जाएगा? सोप मिलेगा एंड प्लस ग्लिसरीन मिलेगा। ठीक है, सोप और ग्लिसरीन हम लोग को ऑब्टेन हो जाएगा। टू सेपरेट द सोप फ्रॉम अ मिक्सचर ऐड टी स्पून ऑफ सॉल्ट टू द बीकर एंड स्टेयर। अब ये सोप को हमको अलग करना होगा तो क्या करना होगा? सोप सॉल्यूशन में जो सॉल्यूशन है, जो मिक्सचर है, उसमें सॉल्ट को ऐड करेंगे। जैसे ही सॉल्ट को ऐड करेंगे बीकर में और स्टेयर करेंगे तो ऑन कूलिंग सॉलिड सोप सेपरेट आउट एज अ क्रस्ट ऑन द टॉप ऑफ द सॉल्यूशन। और जैसे ही सॉल्ट डाल के इसको स्टेयर करते रहेंगे, चलाते रहेंगे, तो ऊपर वो बीकर में क्या हम लोग को मिल जाएगा? बीकर में हमें सॉलिड सोप ऑब्टेंड हो जाएगा। सॉलिड सोप क्या हो जाएगा? ऑब्टेंड हो जाएगा। मींस जब भी कोकोनट ऑयल और सोडियम हाइड्रोक्साइड को बॉईल करेंगे 5 से 10 मिनट तक, 5 to 10 मिनट्स तक, तो क्या मिलेगा हम लोग को? सोप और ग्लिसरीन मिलेगा। अब सोप को ऑब्टेंड करने के लिए क्या करना होगा? ये जो मिक्सचर हुआ बॉईल करने के बाद उसमें थोड़ा सा सॉल्ट डालेंगे और सॉल्ट डालने के बाद छोड़ देंगे, स्टेयर करते रहेंगे, चलाते रहेंगे। जैसे जैसे वो कूल डाउन होगा, जैसे ही ये कूल डाउन होगा तो ऊपर में बीकर में हम लोग को क्या मिल जाएगा? सॉलिड सोप ऑब्टेंड हो जाएगा। नाउ अब इससे हम लोग को क्या पता चला? द सॉल्ट इज फॉर्म बाय रिप्लेसिंग द हाइड्रोजन इन एन एसिड बाय मेटल एटम। अब सॉल्ट कैसे हुआ? तो जो हाइड्रोजन था, ये जो हाइड्रो ऑक्साइड था, इसको रिएक्ट किया, इसको रिप्लेस किया एंड फाइनली रिप्लेस किससे किया? मेटल एटम से। एंड दस वी कैन डिफाइन एज अ सॉल्ट एज अ कंपाउंड फॉर्म बाय रिप्लेसिंग। अब सॉल्ट को हम लोग डिफाइन कैसे कर सकते हैं? तो सॉल्ट का डेफिनेशन हो जाएगा सिंपल, बहुत ही सिंपल डेफिनेशन होगा सोप का, सॉरी सॉल्ट का डिफाइन होगा अ कंपाउंड फॉर्म्ड बाय रिप्लेसिंग द हाइड्रोजन, रिप्लेसिंग द हाइड्रोजन ऑफ एन एसिड बाय अ मेटल। तो जब भी सॉल्ट फॉर्म किया है ये किसको रिप्लेस किया? जब भी सॉल्ट फॉर्म करता है तो वो किसको रिप्लेस करता है? रिप्लेस करता है हाइड्रोजन को किससे? मेटल से। लाइक ये जो सॉल्यूशन था NaOH प्लस HCl, ये हाइड्रोजन को रिप्लेस किया मेटल से एंड रिप्लेस करने के बाद NaCl सॉल्ट फॉर्म कर गया था। Now let us learn about naming salt. How we name a salt? So how we can name a salt? So acid contributes the non-metallic part in a salt. तो जो भी salt बनता है उसमें metal होता है और साथ में non-metallic part भी होता है, दोनों present होता है उस acid. तो acid जो है वो contribute करता है non-metallic part. When the salt is prepared by neutralization reaction, reaction between, जब neutralization reaction तो पता ही होगा, reaction between acid and base. ठीक है, तो base क्या contribute करता है? metal. ये याद रखिएगा, acid contributes non-metallic part और base contribute metal।
ठीक है, तो मेटालिक पार्ट बेस कंट्रीब्यूट करता है, नॉन मेटालिक पार्ट एसिड करता है। अब ये पता करेंगे कैसे विथ एन एग्जाम्पल। द एक्सेप्शंस आर अमोनियम सॉल्ट सच एज अमोनियम क्लोराइड और अमोनियम सल्फेट आर प्रिपेयर्ड बाई द एक्शन ऑफ अमोनियम हाइड्रोक्साइड एंड एसिड। अब इसका रिएक्शन देखेंगे। सो अमोनियम सॉल्ट, अब अमोनियम सॉल्ट कैसे होगा, सी NH4Cl, दिस इज अमोनियम क्लोराइड प्लस NaOH, सोडियम हाइड्रोक्साइड। अब ये जब रिएक्ट करेगा तो रिएक्शन कैसे होगा, ये Na, ये जो दिस इज Na, ये रिएक्ट करेगा इसके साथ Cl के साथ, और NH4 किसके साथ, OH साथ। तो फाइनली ये क्या फॉर्म करेगा, NaCl प्लस NH3 प्लस H2O। अब इसमें होता क्या है, सॉल्ट भी मिल गया, ये हो गया मेरा एसिड, ये हो गया मेरा बेस, एसिड बेस ये रिएक्ट किया तो सॉल्ट और वाटर एक्सक्रीट हो गया। अब इसमें क्या होता है, ये एक्सेप्शन है, इसमें जो हमारा एसिड पार्ट होता है वो नॉन मेटालिक पार्ट कंट्रीब्यूट नहीं कर पाता है, ठीक है, और जो बेस होता है वो मेटल कंट्रीब्यूट नहीं कर पाता है, जिसके कारण ये एक एक्सेप्शन केस में आता है। नाउ वी हैव अमोनियम विथ इटसेल्फ इज द नॉन मेटालिक ग्रुप। अमोनियम क्या है, एक खुद एक नॉन मेटालिक ग्रुप है। अब जिसके कारण क्या होता है, अब अमोनियम नॉन मेटालिक ग्रुप होने के बाद क्या होता है, इंस्टेड ऑफ द नेम ऑफ सॉल्ट इज डेराइव फ्रॉम द नेम ऑफ द मेटल गिवन फर्स्ट। अब जो सॉल्ट का नेम है वो कैसे डेराइव होता है, तो सॉल्ट का जो नेम होता है वो डेराइव्ड होता है किससे, दैट इज फ्रॉम द मेटल, मेटल से, ठीक है, जो सबसे पहले नाम दिया गया है, गिवन फर्स्ट एंड द नॉन मेटालिक पार्ट, एंड द नॉन मेटालिक पार्ट, ठीक है, मेटल और नॉन मेटालिक पार्ट से डेराइव होता है। लाइक सल्फेट, जो मेरा सल्फेट है, सल्फेट्स कैसे ऑब्टेंड होता है, सल्फ्यूरिक एसिड से, दैट इज H2SO4। तो अब ये H2SO4 में इसमें ये सल्फ्यूरिक एसिड हो गया, ये मेरा सल्फेट सॉल्ट ऑब्टेन हो गया। देन आफ्टर दैट कार्बोनेट, कार्बोनेट्स क्या से ऑब्टेन होता है, दैट इज कार्बोनिक एसिड, HC से, दैट इज H2CO3। फिर क्लोराइड क्या से ऑब्टेन होता है, ये होता हाइड्रोक्लोरिक एसिड से, हाइड्रोक्लोरिक एसिड से, दैट इज HCl। तो यहाँ हम लोग देख पा रहे हैं कि हर एक एसिड से हमें क्या मिल रहा है, ये नॉन मेटालिक पार्ट मिल रहा है। ये याद रखिएगा, ये मेरा क्या है, नॉन मेटालिक पार्ट, नॉन मेटालिक पार्ट, ठीक है, और ये मेरा सारा एसिड्स है। और भी है एग्जाम्पल, नाइट्रेट ले सकते हैं, नाइट्रेट्स ये क्या से ऑब्टेंड होता है, नाइट्रिक एसिड से होता है, ठीक है, दैट इज HNO3। तो जिसमें अब ये पता चलेगा, अब देखेंगे हम इसे, हमें ये पता चला कि जितने भी एसिड होते हैं वो क्या कंट्रीब्यूट करते हैं, नॉन मेटालिक पार्ट, और जितने भी बेसेस होते हैं वो क्या कंट्रीब्यूट करते हैं, दैट इज मेटालिक पार्ट। नाउ सपोज अ फॉर्मूला Na2SO4, इसमें मेटल क्या है, सोडियम इज द मेटल, एंड नॉन मेटालिक पार्ट क्या हो जाएगा, ये मेरा मेटल हो गया, और नॉन मेटालिक पार्ट क्या हो जाएगा, दैट इज SO4 सल्फेट, इसका नाम क्या हो जाएगा, सोडियम सल्फेट। CuSO4 में मेटल पार्ट मेरा Cu हो जाएगा, दैट इज कॉपर, एंड नॉन मेटल पार्ट क्या हो जाएगा, सल्फेट हो जाएगा। समझ में आया ये। नाउ व्हाट आर द प्रॉपर्टीज ऑफ सॉल्ट, लेट अस स्टडी अबाउट द प्रॉपर्टीज ऑफ सॉल्ट्स। ये समझ में आया, हाउ वी कैन गेट द नॉन मेटालिक पार्ट फ्रॉम द एसिड, एंड इसमें क्या हो गया, जो फॉर्मूला है उससे हम मेटल पार्ट और नॉन मेटल पार्ट को डिस्टिंग्विश अलग अलग कर सकते हैं। ना प्रॉपर्टीज ऑफ सॉल्ट क्या होगा, फर्स्ट प्रॉपर्टी क्या है, मोस्ट सॉल्ट्स आर सॉलिड विथ हाई मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट। जितने भी सॉल्ट होते हैं वो ज़्यादातर क्या होते हैं, हाई मेल्टिंग
and boiling points. फिर second क्या होता है, most salt soluble in water. ज़्यादातर salt क्या होते हैं, soluble होते हैं water में. ये घर पर भी देख सकते हो, जो salt होता है घर पर use, उसको water में mix करोगे तो देखोगे क्या होगा, soluble हो जाएगा, mix कर जाएगा. second, salt solution in good in water are good conductor of electricity. हमेशा याद रखिएगा, salt water जो होता है गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है. ठीक है, गुड कंडक्टर्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी. अब इसका मतलब क्या हुआ, अगर किसी पानी में नमक मिलाया हुआ है या फिर वो सी वाटर है, सी वाटर कैसा होता है, सी वाटर ओशियन वाटर सॉल्टी होता है, तो इसका मतलब वो जो वाटर होगा, जो भी सॉल्टी वाटर होगा वो गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होगा, मीन्स उसके अंदर से करेंट पास करेगा. ठीक है, तो ये याद रखना है, सॉल्टी वाटर इज द गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी. नाउ यूजेज ऑफ सॉल्ट, देर आर सेवरल यूजेज ऑफ सॉल्ट, यूजेज ऑफ सॉल्ट्स. अब सॉल्ट्स का यूजेज क्या है, सॉल्ट्स आर यूजफुल इन मेनी वेज. फॉर एग्जांपल सोडियम क्लोराइड, एक दो का एग्जांपल लिख लेते हैं, सोडियम क्लोराइड, सोडियम क्लोराइड, इसका नेम क्या है, कॉमन नेम क्या है, दैट इज कॉमन सॉल्ट. फॉर्मूला क्या है इसका, NaCl. अब इसका यूज क्या है, तो इन फूड, ठीक है, फूड में हम लोग यूज करते हैं, प्रिजर्वेटिव इन पिकल्स, अचार में डालते हैं, करी, इन मेकिंग नॉन वेज वेजिटेबल, ये सब में हम क्या करते हैं, इस कॉमन सॉल्ट का NaCl का यूज करते हैं. सेकेंड लेते हैं सोडियम बाइकार्बोनेट, सोडियम बाई कार्बोनेट, इसको बोला जाता है बेकिंग सोडा. ठीक है, जो ब्रेड ये सब में हम डालते हैं, केक ये सब में, तो उसी का उसका नाम है सोडियम बाइकार्बोनेट, दैट इज बेकिंग सोडा, NaHCO3. इसी को डालने से ब्रेड ये सब फ्लफी हो जाता है, ब्रेड स्पॉन्जी होता है, इट इज जस्ट ड्यू टू बेकिंग सोडा, दैट इज सोडियम बाइकार्बोनेट. इसका फॉर्मूला हो गया NaHCO3. क्या में डालते हैं, तो ब्रेड में डालते हैं, केक में डालते हैं, मेडिसिन में भी यूज़ होता है, एज वेल एज इन फायर एक्सटिंग्विशर, उसमें भी ये यूज़ होता है. थर्ड, पोटेशियम नाइट्रेट, पोटेशियम नाइट्रेट, इसका नाम क्या है, नाइटर, दैट इज KNO3. ये क्या में यूज़ होता है, ये यूज़ होता है गन पाउडर बनाने में, फायरवर्क्स में, ठीक है, फर्टिलाइज़र में, ग्लास इंडस्ट्रीज़ में. तो ये सॉल्ट फायरवर्क, मेनली गन पाउडर, फायरवर्क, ग्लास इंडस्ट्री, फर्टिलाइज़र में इसका यूजेज है. दैट्स ऑल फॉर टुडे, थैंक यू.